बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आज हम बना रहे हैं सर्दी में जो खांसी नज़ला ज़ुकाम हो जाता है उसके लिए होममेड सिरप। तो उसके लिए मैंने 6-7 अदद छोटी इलायची ली है ग्रीन, और 7 अदद लौंग लिए। वो लौंग वो लीजिएगा जिसके ऊपर बॉल्स होती हैं, छोटी छोटी सी बॉल्स हैं ना लौंग के ऊपर, अक्सर टूटी हुई होती हैं, बॉल्स के अलग लौंग होती हैं, वो वाली मत लीजिएगा। अच्छा, फिर इसको छन्नी में रख के हम जला लेंगे। ठीक है, पूरा इसको जलाना है, पूरा इसका ग्रीन पार्ट ख़त्म हो जाए, लौंग भी जल जाए, इलायची भी जल जाए। जब ये जल जाएगी तो फिर हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसको मैंने पूरी चारों तरफ से जला लिया था, और जब जल जाएगी फिर हम इसके आगे का प्रोसेस करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और मेरी पास रेसिपी पसंद आए तो उसको फॉलो कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अच्छा जी, फिर ये जल गया था तो उसको फिर हम ग्राइंड कर लेंगे। ठीक है, इसको पाउडर बनाना है हमने। अच्छा, जब जल जाए तो फिर इसको पाउडर बना लेंगे। पाउडर बनाने के बाद इसमें हनी और अदरक जाएगा। अदरक हम 2 इंच का बड़ा टुकड़ा लेंगे, उसका हम जूस निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल जल चुकी है, कहीं से ग्रीन नज़र नहीं आ रहा है। अब हम 2 इंच का बड़ा अदरक का टुकड़ा लेंगे और इसका हम जूस निकाल लेंगे। ठीक है, इसको बिल्कुल पीस कर इसको छान के इसका रख निकाल लीजिएगा, और इसमें देसी शहद जाएगा। जो भी आपको बेस्ट शहद लगे वो डालिएगा। तो उससे शहद के 6 से 7 टेबल स्पून शहद के चमचे जाएंगे। ठीक है, टेबल स्पून जाएंगे। अच्छा, मैंने इसके अंदर 6 से 7 टेबल स्पून शहद शामिल किया है, और अदरक का जूस जो मैंने निकाल के रखा था, तो उसमें हम सिर्फ 2.5 से 3 चम्मच अदरक का जूस शामिल करेंगे। मैंने 2.5 चम्मच शामिल किया था। ठीक है, फिर हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, और बस सुबह शाम हमें ये देना है। जिसको खांसी हो, बच्चों को खांसी हो, कोई छोटे बच्चे हैं तो उनको 1 टी स्पून देना है सुबह शाम, हल्का सा नीम गर्म करके। और अगर 12 साल से बड़े बच्चे हैं तो उनको 1 टेबल स्पून देना है, हल्का सा नीम गर्म करके। बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेंगे, पुरानी से पुरानी खांसी दूर हो जाएगी, बहुत आराम मिलेगा। ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा और मुझे बताइएगा कितना फ़ायदा हुआ। मैंने इस्तेमाल किया है, इसीलिए मैं आपको ये रेमेडी बता रही हूँ। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मेरी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।